गाइस, आज का हमारा टॉपिक है कार्डियक मर्मर, आल्सो कॉल्ड हार्ट मर्मर। अ हार्ट मर्मर इज द whooshing or swishing sound heard through a stethoscope when blood flow abnormally over the heart valves। जब ब्लड का फ्लो जो है हार्ट में एबनॉर्मली हो, मतलब रफली हो, स्मूथली ब्लड का फ्लो ना हो, तब हमें वूशिंग और स्विशिंग साउंड सुनाई देती है। उसको हम कहते हैं हार्ट मर्मर। A murmur means blood is flowing abnormally across the heart wall। मतलब ब्लड का फ्लो जो है स्मूथली नहीं हो रहा है, और ब्लड का फ्लो स्मूथली नहीं हो रहा है तो हमें अनयूजुअल हार्ट साउंड सुनाई देगी। वही हमारा है कार्डियक मर्मर। A murmur means blood is flowing abnormally across the heart wall, means रफली ब्लड फ्लो हो रहा है जिससे कि हमें अनयूजुअल हार्ट साउंड नहीं देंगी। उसी को हम कहते हैं कार्डियक मर्मर। Now the types. First type is systolic murmur. The sound occurs when the heart muscle contracts. Second, diastolic murmur. The murmur happens as the heart muscle relaxes. Third, continuous murmur. Can hear the murmur throughout the heartbeat while the heart is pumping and relaxing. जब हार्ट जो है का कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन दोनों होगा तब हमें ये कंटिन्यूस मर्मर सुनाई देगी। Now the causes. First is congenital heart defect. For example, atrial septal defect, ventricular septal defect means दिल में छेद। ट्राइकस्पिड एट्रेसिया हो सकता है, पुल्मोनरी स्टेनोसिस हो सकती है, ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस हो सकती है। सेकेंड इज एंडोकार्डाइटिस। थर्ड इज हार्ट valve disease. For example, mitral stenosis, mitral regurgitation, aortic stenosis, aortic regurgitation. Next is anemia, severe anemia. Next is hyperthyroidism. Symptoms are shortness of breath, chest pain, tightness in chest, dizziness, fainting, bluish skin because of lack of oxygen, chronic cough, palpitation, weakness and swelling in legs और abdomen। अब कॉज क्या है उसको फाइंड आउट करने के लिए हम इन्वेस्टिगेशन करेंगे। पहला है फिजिकल एग्जामिनेशन। उसकी हार्ट बीट सुनेंगे स्टेटो से, उसको कोई वीकनेस तो नहीं है ये चेक करेंगे, उसकी स्किन ब्लू तो नहीं है ये चेक करेंगे। सेकंड है चेस्ट एक्सरे कराएंगे। थर्ड इकोकार्डियोग्राम। फोर्थ ईसीजी। ट्रीटमेंट फर्स्ट इज मेडिकेशन। हम मेडिकेशन में हम उसको एंटीबायोटिक्स देंगे, पेन किलर्स देंगे, आयरन सप्लीमेंट्स देंगे, और जो भी उसकी सिम्टम्स है उसके अकॉर्डिंग हम मेडिकेशन करेंगे। सेकंड सर्जरी टू करेक्ट द वाल्व और रिप्लेस दी वाल्व्स। अगर वाल्व प्रोलैप्स हो गई हैं और डैमेज हो गई हैं तो हम उसको सर्जरी से करेक्ट करेंगे। थैंक यू। इफ़ यू लाइक द वीडियो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल।